एवरीवन, मैं हूं आपका दोस्त। आ गया हूं आपके लिए आज दूसरा वीडियो लेके, जिसमें हम बताने वाले हैं एक गेमिंग कीबोर्ड है जो हमें फ्लिपकार्ट से हमने ऑर्डर किया था। बिग बिलियन डे जो चल रहा था उसमें हमको ऑफर में मिला था। समथिंग 1200 के आसपास का मिला था हमें। तो आज हम बात करने वाले हैं रेडगियर पीसी लैपटॉप गेमिंग। इसकी ब्रांडिंग दिखने को मिलती है हमें, और साथ में इसको मैं आपका स्पेसिफिकेशन दिखा देता हूँ। इसका इकोनॉमिक सेगमेंट डुरेबल डिज़ाइन है, 104 मैकेनिकल कीबोर्ड, एंटी गोस्टिंग की, उसके लाइटिंग इफेक्ट, बहुत कुछ आपको देखने को मिलेगा। इसका जो डिज़ाइन है वो मुझे तो बहुत बढ़िया लगा है। आप बताएं कमेंट में आपको कैसा लगा है। इसमें रेडगियर शैडो मैकेनिकल कीबोर्ड जो कि मेड इन चाइना है, जो सही है एक तरफ से, लेकिन मेड इन इंडिया होता तो हमें थोड़ा और बेटर फील होता। इसको मैं आपको एक बार चला के दिखाता हूँ इसका कैसा क्या रिव्यू है। और इसके बाद हम दूसरे नंबर पर आ जाते हैं। ये जो मैकेनिकल कीबोर्ड है, ये एक मल्टीमीडिया कीबोर्ड भी है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इसके बाद मैं इसकी लाइटिंग इफेक्ट के बारे में बता देता हूँ आपको। इसमें हमें 16 टाइप ऑफ कलर के मिल जाते हैं, मतलब चेंजिंग के, रेनबो गोस्टिंग कलर जिसको हम बोलते हैं। एक क्या हो गया, दूसरा कुछ इस टाइप है। ये सबको मेरे को बेस्ट लगा, और इसका जो साउंड है वो कुछ नेक्स्ट लेवल का लगा मेरे को। दूसरा बता देता हूँ आपको। तो इस टाइप से हमारा कीबोर्ड है। अगर आप भी लेना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। हालांकि इसका रेट अभी थोड़ा बढ़ चुका होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।